अरे वाह, कितने सारे एनिमल्स हैं, देखो देखो। अरे वाह, ये क्या बकरी, ये घास के मैदान में आए हुए हैं, देखो। अरे वाह, कितने बड़े बड़े हैं, ये देखो देखो। ये कैमल, अरे ये तो घास चरने आए हुए हैं, ये देखो। ये जेब्रा आया हुआ है। और ये कौन है इधर? अरे एलिफेंट के ऊपर मिस्टर कैप्टन अमेरिकन बैठे हुए हैं, देखो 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 देखो। ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे? अच्छा, ये मवेशी इनके हैं, इनको चराने के लिए आए हुए हैं। और ये क्या इधर? अरे गाय, और ये कौन? तोतू, तोतू और गाय में बात हो रही है दोनों में। क्या बात हो रही है? तोतू देख, अरे तोतू को चलते हुए, इसके तोतू के तो पहिए लगे हुए हैं, देखो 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 देखो। कैसे चल रहा है, देखो। वाह, टे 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 टे। अरे तोतू ने तो गाय को गिरा दिया। अरे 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 अरे, गाय को सीधा करना पड़ेगा। चलो गाय को पार्क में छोड़ते हैं, गाय भी चलेगा यहाँ पे। चलो चलो चलो। और ये कैप्टन अमेरिकन को देखें, अरे वाह, क्या जच रहा है कैप्टन अमेरिकन यहाँ पे। और ये कौन है? अरे ये भूत, भूत कौन? अरे लैम्बोर्गिनी कार पे बैठे हुए हैं भूत तो, देखो। और ये कौन है? खली भाई। अरे खली भाई देखो कहाँ बैठे हुए हैं, देखो प्लेन के ऊपर। देखिए खली भाई की प्लेन चलती है क्या? देखते हैं देखते हैं देखते हैं। अरे चलती है तो। ये देखो खली भाई, अरे वाह। चलो दोनों के अंदर झगड़ा कराते हैं, देखो। झगड़ा कराते हैं दोनों के अंदर। चलो खली भाई, मार दो इसको। पटको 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 पटको। पटक दिया इसको, मार दिया खली भाई ने। चलो वापस, वापस बैठाते हैं खली भाई को। प्लेन के ऊपर बैठ गए खली भाई। अरे वाह, ये कितनी प्यारी गाड़ी है यहाँ पे, रेसिंग कार। इसको चला के देखना पड़ेगा। अरे वाह, ये तो चलती है, देखो वो गई। ये तो चलती है, वाह। ये कौन है इधर? एलिफेंट। अरे एलिफेंट, अरे ये तो कितना बड़ा एलिफेंट है, यहाँ पे क्या कर रहा है एलिफेंट? चलो इसको गाय को खिलाते हैं। और गाय को खा गया, खा गया, खा गया, खा गया, खा गया, एलिफेंट खा गया। और ये जेबरा को खा गया, खा गया। कैमल को भी खा गया, खा गया, खा गया, खा गया। बकरी को खा गया। अरे बकरी को तो खा ही गया, ये बिल्कुल ही खा गया बकरी को तो। वाह, कितना बड़ा है।